हेलो दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर अमरदीप और आज हम कुछ खांसी की दवाएं ड्रग्स फॉर कफ देखेंगे। उसका क्लासिफिकेशन देखते हैं। सबसे पहले फेरेंजल डिमोलेशन, उसमें आते हैं लोजेंजेंस, सिरप्स, लिकोराइस। उसके बाद देखते हैं एक्सपेक्टोरेंट्स, उसमें आते हैं दो क्लासिफिकेशन है, सिक्रेशन एनहांसर एंड म्यूकोलाइटिस। पहले देखते हैं सिक्रेशन एनहांसर में आते हैं पोटेशियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, वाइफेंसिन, टोलोबाजम, वसाका, अमोनियम क्लोराइड। उसके बाद देखते हैं म्यूकोलाइटिक्स। म्यूकोलाइटिक्स में आता है ब्रोमोहेक्सिन, उसके बाद अम्ब्रोक्सोल, एसिटिलसिस्टीन एंड कार्बोसिस्टीन। उसके बाद देखते हैं एडजुवेंट एंटीटूजिव्स, उसमें आते हैं ब्रोंकोडाइलेटर्स जैसे कि साल्बुटामोल, टर्बुटेलिन। उसके बाद देखते हैं एंटीटूजिव्स यानी कफ सेंटर सप्रेसेंट्स। उसमें देखते हैं पहला क्लासिफिकेशन ओपियोइड्स। ओपियोइड्स में आते हैं कोडेन, फोलकोडेन, इथैलमोर्फिन। उसके बाद नॉन ओपियोइड देखते हैं। नॉन ओपियोइड में आते हैं नोस्केपिन, डेक्स्ट्रोमिथोर्फन, क्लोफिडियन। उसके बाद देखते हैं एंटीहिस्टामिन्स। एंटीहिस्टामिन्स में आते हैं क्लोरफेनिरामाइन, डायफेनहाइड्रामाइन एंड प्रोमेथेजिन। उसके बाद देखते हैं लास्ट का क्लासिफिकेशन पल्मोनरी सेंट्रल डिसेंसिटाइजर। उसमें आता है एक ही ड्रग प्रेनॉक्स डियाजिन।